बच्चों बच्चों अब तुम लोग सभी बड़े हो गए हो। अब तुम लोग अपने अपना घर बनाओ क्योंकि इस घर में और जगह नहीं है। मैं इस घास फूस का घर बना बहुत लेता बढ़िया। हूँ। अरे दाढ़ी वाह, मारी मेरा तो घास फूस का घर तो कितना तुम्हें सुंदर तो लग दाढ़ी रहा मारी है। बिल्कुल अच्छी नहीं और अकेले जवाई दाढ़ी का मैं इस टंगाई लकड़ी से के एक घर बस। बना लेता हूँ। अरे वाह, मेरा घर भी तो कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं इस ईंटों से एक ऐसा ज्यादा घर वो देख बनाऊंगा ज्यादा लगा तो जिसको बता देख दिखेगा के आपकी सबका बात होश इतनी उड़ दाढ़ी जाएगा। लगा लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसे चाहिए अपना मम्मी का प्यार। जो लोग मम्मा से प्यार करते हो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में आई लव मम्मा लिख देना। चाचा आएंगे वो हमारी दाढ़ी। अरे वाह, मेरा घर तो चाचा बन ही नहीं गया। बोल अब रहे। इसमें जाके सो